है गाइस, और शेर गेमर से आ चुके हैं एक नई वीडियो के साथ। और ये नई वीडियो है पेबैक 2 में रेसिंग गेम की। तो इसमें हम एक और नई रेसिंग करेंगे। और जिसको ये वीडियो पसंद आए वो चैनल को वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन भी दबा दे। और नई वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब कर देना। और मैं माइनक्राफ्ट की सीरीज़ भी चालू करने वाला हूँ। तो अब इसको रीस्टार्ट करते हैं। एंड रिस्पॉन नहीं, रीस्टार्ट यस। तो इसमें हमको देखते हैं कौन सी कार मिली है। बहुत बढ़िया ब्लैक कार मिली है और स्पीड से। और मेरा एक साथी है, उसका नाम है समर गेमिंग SKM। तो उसको भी सब्सक्राइब कर ले। और अब जिसने मुझे सब्सक्राइब करा है वो उसको कर ले, क्योंकि मेरे भी ज़्यादा सब्सक्राइब नहीं है, 10-12 है ही है। तो नई वीडियो के लिए और मैं माइनक्राफ्ट की सीरीज़ चालू करने वाला हूं, तो उसमें मुझे सपोर्ट दिखाएं। यदि आप लोगों को सपोर्ट दिखाना है तो मैं वीडियो डालूंगा, अगर नहीं तो फिर मैं क्यों डालूं वीडियो। तो अब तो वीडियो मैं सब उसकी माइनक्राफ्ट की सीरीज़ चालू करने वाला हूं। और जिसको ये सीरीज़ देखना हो तो वो जिस दिन मैं डालूंगा उसके पहले दिन सबको बता दूंगा कि अब से सीरीज़ चालू होने वाली है। तो माइनक्राफ्ट एक सर्वाइवल गेम है, तो और बहुत अच्छे में लगता है 6वें नंबर पे तो आ ही जाऊंगा। और बहुत अच्छे से खेल रहे हैं हम इस बार। तो जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले। और जिसने कर लिया वो तो बहुत थैंक यू यार, तुम लोगों का सपोर्ट। तुम लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत थैंक यू। और जिसने नहीं किया वो ज़रूर कर ले। तो जिसने सब्सक्राइब करा नहीं है वो सब्सक्राइब कर ले। तो बहुत ये बम्बी इसमें फेंक सक रहे हैं और लगता है मेरा नंबर कौन सा लगेगा, कमेंट करो। 4था नंबर लग चुका है बहुत अच्छे से। तो चलो अब वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और जिसको वीडियो पसंद आई, नहीं मैं वीडियो एंड नहीं कर रहा हूँ, एक और मिशन करेंगे। वीडियो बहुत छोटी है अभी, तो कंटिन्यू करते हैं। तो ये कुक के मिशन थे, थीव का करेंगे तो अर्बन बस्ट अप ये करते हैं, या फिर डे लाइट रॉबरी नहीं ये करेंगे नेपोलियन 10। चलो तो और बता देना जिसको भी। तो ये आइसक्रीम वेन रेसिंग है, मुझे समझ आ गया। इसमें मिशन रॉबरी के है, लेकिन वो मुझे कुछ खास अच्छे नहीं लग रहे थे, इसलिए मैंने ये वाले मिशन लगाया है। तो यहाँ पे तो बहुत भीड़ है और इनकी स्पीड भी तेज़ नहीं है। और शॉटगन भी है यहाँ पे, तो स्पीड तो है नहीं है ज़्यादा तेज़। तो चलो ये लाइन से जा रही है और मैं साइड से जाऊंगा ताकि कि मैं आगे निकल सकूं। तो मुझे तो डैमेज कहीं से मिल रहा है सीधा। तो गेम तो अच्छा है और ये हम आगे पहुँचे हैं और बहुत शानदार लगता है। अब हमारा नंबर तो लगेगा ही। इसमें इतने घटिया प्लेयर इतनी घटिया, अरे बाप रे। तो यहाँ पे स्पॉन हो ही जा रही है वैन जो फट चुकी है। मैं स्पॉन होऊंगा तो मुझसे आगे तो निकल 13वां नंबर हो चुका है मेरा। तो जल्दी से हम जाएंगे। तो और जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले। और एक और बात बता रहा हूँ, मेरा एक साथी है समर गेमिंग SKM, उसको भी सब्सक्राइब कर ले। तो वो भी नई वीडियो डालता रहेगा, उसको सब्सक्राइब कर ले बेचारे को। वो भी नया यूट्यूबर है, वो भी अपना चैनल का ग्रो करवाना चाहता है, तो मुझे भी सब्सक्राइब कर ले।